Okay, so we have already seen definition of metric spaces that on any given non-empty set we need to define a function satisfying certain condition. The first one of them is d of xy must be greater than equal to 0. Second, d of xy equal to 0 if and only if x equal to y. Third, symmetry condition that d of xy equal to d of yx, that is distance between xy is equal to distance between yx for every xy belonging to the set x. And the fourth one is triangle inequality. So let me share this screen. So let me recall first. Okay. So we have till now. Okay, so today's lecture I am covering from the book of S. Kumaresan. So the topic I will mention, the book I will mention from where I am going to cover. And later on, I will also cover some topics from the book of Professor Q. H. Ansari, which is mentioned in your syllabus. So today's is S. Kumaresan, Topology of Metric Spaces from this. Okay, so let me recall what we have learned yesterday. So suppose X is any non-empty set, then a function denoted by D from this Cartesian product of X, that is X cross X to R, is said to be metric or distance function. Is said to be metric or distance function. Okay. Or distance function on set X if this map satisfies the following condition. What are those conditions? Or properties. The first one is that d of xy must be greater than equal to 0 for every xy belonging to set X. Or you can restrict your codomain. If you restrict your codomain to this 0 to infinity, then there is no need to write the first condition. That one is obvious. Okay. Second, d of xy equal to 0 if and only if x is equal to y. Third, d of xy equal to d of yx, symmetry condition. D of xy, either you measure the distance between xy or yx for every xy belonging to set X. And the fourth one is triangle inequality, that is distance between x and z is less than equal to distance between xy plus distance between y and z for every xyz belonging to set X. So the fourth one is called as triangle inequality. We have seen it. This one is called as triangle inequality. This one is called a symmetric condition. Okay. So if any function, so on a given set D, on a given set X, we need to define if a function satisfies this criteria, these four criteria, then that function is said to be a metric or a distance function, and X together with this distance function is called as metric space. Metric space. So this one is basically generalization of what you have studied, real analysis. Now, so till now I have covered everything. Now question is that on any set X, how many metric one can define? Yes, how many metric one can define on any set? Okay. Sir, it depends upon the suppose function. Yes.
Sir, it is depend upon the distance function. Let me show that one can define infinite metric on any set. How? Suppose DA of XY is a metric. Is a metric on a set X. Okay, on a set X. So we will assume always that X is non-empty. Whenever I talk, I am assuming that X is a non-empty set. And suppose that D of XY is a metric on set X. In short, I will write D of XY as D. So suppose on any set X, we have a metric. And as I already told you that, I will denote this by as metric space. So since D is a metric, now I am going to define D1 of XY is equal to D of XY upon 1 plus D of XY. Is not it again a metric? D is a metric given. Let D is a metric. Suppose D is a metric given. Then from this metric, can I construct another metric D1? Claim that D1 is a metric. Claim that D1, in short, or right, D1 of XY is again a metric. Is again a metric. Okay. How to prove that? It's already given that D is a metric. So by definition, D of XY is going to be greater than or equal to zero. Then again, 1 plus D of XY is going to be greater than or equal to zero. In fact, it is going to be greater than or equal to 1. So can I say that D of XY upon 1 plus D of XY is going to be greater than or equal to zero? This is what your D1 of XY. This is what your D1 of XY. So I have proved the first property that D1 of XY is also greater than or equal to zero. If D is a metric, then from this D1 also satisfies the first condition of metric. Is it? कोई डाउट तो नहीं है? ठीक है ना? देखो D दे रखा है, D मैट्रिक दे रखा, उसको यूज करके मेरा ये क्लेम है कि D1 भी मैट्रिक होगा. सेकंड D2, D2 कैसे प्रूफ करोगे? सेकंड कंडीशन क्या थी मैट्रिक की? D of xy equal to zero if and only if x equal to y. लेकिन मुझे यहाँ प्रूफ किसके लिए करना है? D1 के लिए. D की प्रॉपर्टी यूज करके मुझे D1 प्रूफ करना. D1 कैसे डिफाइन है? D of xy by 1 plus D of xy. ठीक है? तो आप लिखोगे given D is a metric. D is a metric. This implies D of xy is equal to zero if and only if x is equal to y. क्योंकि D तो मैट्रिक दे रखा है ना, तो मैट्रिक देगा तो चारों कंडीशन फुलफिल करेगा. उसमें सेकंड कंडीशन ये था. तो अगर ये बताओ कि सो दिस आल्सो इंप्लाइज दैट D1 ऑफ xy इज इक्वल टू 0 इफ एंड ओनली इफ x इक्वल टू y. ये कितने लोगों को समझ में आया? अब देखो न्यूमरेटर अगर ये 0 होगा, जब x इक्वल टू y हो, जब न्यूमरेटर 0 होगा तो D1 भी 0 हो जाएगा. हुआ कि नहीं? यस सर. तो D की प्रॉपर्टी यूज करके मैं D1 को भी प्रूफ कर दिया कि D1 सेकंड कंडीशन फुलफिल कर रहा है. थर्ड, अब ये बताओ गिवन D ऑफ XY, गिवन D ऑफ XY इज इक्वल टू D ऑफ YX, D ऑफ YX फॉर एवरी XY बिलोंगिंग टू X. इसको यूज करके आपको क्या शो करना है? टू शो D1 of XY is also equal to D1 of YX for every XY belonging to X. Proof कर सकते हो आप? Yes, sir. Actually, yes, sir. I am going to prove that on any set one can define infinite metric. On any set, one can define infinite metric. Infinite metric. Metric means infinite function. Metric is a function which is taking non-negative values. So you can show here that since it's given that D of XY is equal to D of YX and just divide by 1 plus DXY. So again, if you divide here by 1 plus DXY, 1 plus DXY, then again, it will be same. I mean, it's given that D of XY is equal to D of YX. So if you add one on both side, then again they will be equal.
Now divide it. So you will get d1 of xy equal to d1 of yx. So again, d1 is a to satisfy third condition. And similarly, one can prove the fourth one, triangle inequality. Now again, see, from this d, I have constructed another metric d1. Now I am going to again define another metric. Say d2 of xy is equal to d1 of xy upon 1 plus d1 of xy. So again, you can prove that since d1 is a metric, so by using that condition, you can show that d2 is again going to form a metric. In this way, one can define infinite number of metric. From a single metric, one can construct infinite metric. Okay. So remember that on any set, there may be more than one metric. There may be more than one metric. One can define infinite metric on a particular set, on any set. So this is just to give you idea. I will discuss in detail about different type of metric, how to show that. It's given in the book of Professor Q. H. Ansari, Metric Spaces by Professor Q. H. Ansari. So you can revise those basic from that book. Now, what I'm going to tell you is that yesterday I have discussed about, I told you that this one is a very important topic, open set ball, open balls and open set. Open balls and open sets. So let me recall. Now already it's given that x with a metric, x is equipped with a metric function d, and they together will be called as metric space. Okay. Now, so in this metric, let us define the open ball. So let x be any arbitrary member from this metric, from this set X, then I am defining the open ball as define. Now we need to follow this definition. I am going to define open ball as collection, as BXR, which is collection of all those Y from the space, I mean set, such that distance between x, y must be less than r. Such that distance between x, y must be less than r. And for closed ball, I am going to use this notation. B, d with metric, this is x and r. For closed ball, I am going to use this closed notation here. It's just notation. Mathematically, the difference is that here d of x, y, distance between x, y must be less than or equal to r. So this is the basic difference in both the definition. So open ball, this is the definition for open ball. Here I am writing, just I have used this notation, which is mentioned in the book of Professor S. Kumarasan. I am going to use the same notation. Okay. So this is the definition of open ball. Open ball, here x denote the center of the ball, center, and r denote the radius. R denote the radius of the ball. So this B stands for ball under metric D. And if it is usual metric, then there is no need to mention this particular metric D. You can simply write BXR. BXR means ball with center X and radius R under usual metric. Okay, so ball with center X and radius R. Now already I have discussed in earlier class something about discrete metric. So let us look at the nature of balls with respect to usual metric and with respect to discrete metric. Till now I have covered two type of metrics. Then again, I will discuss taxi cab and other metrics. But using this definition, let us look at the nature of open balls in, let us start from R, set of real numbers. So for that, so ab dekho, main starting karta hun, jise ball, open ball ka maine aapko definition bataya, open ball. So open ball, अब देखो आपको क्या क्या दिया, कोई सेट दे रखा है, नॉन एम्प्टी सेट, उस पर क्या है, एक मेट्रिक दे रखा है, और मैं ओपन बॉल को डिफाइन कर रहा हूं, ये बी डी एक्स आर, बॉल विथ सेंटर एक्स, इसको सेंटर कह दो और इसको रेडियस कह दो, रेडियस. सो दिस इज कलेक्शन ऑफ ऑल दोज वाई फ्रॉम द सेट सच दैट डी ऑफ एक्स वाई इज स्ट्रिक्टली लेस देन आर, इज स्ट्रिक्टली लेस देन आर. अब इसको पहले समझो तब आपको ज्यादा क्लियर होगा. तो मैं
इसको समझाने के लिए सबसे पहले काम करता हूँ, लेट अस स्टार्ट फ्रॉम आर अंडर यूजुअल मैट्रिक, आर अंडर यूजुअल मैट्रिक, लेट अस कंसीडर आर अंडर यूजुअल, यूजुअल मैट्रिक व्हेनेवर आई से यूजुअल मैट्रिक मींस d of xy is equal to given by distance between two members of real number is given by mod of x minus y. In R, R2 होता तो जो distance formula use करते वो देते. Under root x1 minus x2 whole square plus y1 minus y2 whole square. अब अगर मैं आपको देखो notation पे बहुत strict रहना, जब metric space पढ़ते हो ना तो जो notation दे रखा है अगर आप notation नहीं समझोगे तो आपको subject बहुत tough लगेगा. जबकि मैं जो यूज करने जा रहा हूँ आप देखोगे तो इसमें बिल्कुल 9th 10th की मैथमेटिक्स यूज करने जा रहा हूँ या ज्यादा ज्यादा 11th 12th की कैलकुलस. इससे ज्यादा मैट्रिक स्पेस में कुछ भी नहीं है. लेकिन प्रॉब्लम क्या होता है अगर आप नोटेशन नहीं समझोगे कि नोटेशन डिफरेंट बुक में डिफरेंट नोटेशन पाओगे और वो अगर नहीं समझोगे कैसे डिनोट करा तो आप हो सकता है आपको दिक्कत आए और आपको सब्जेक्ट टफ लगने लगेगा. देखो यहां पे क्या बी स्टैंड फॉर बॉल, डी फॉर द मैट्रिक, एक्स स्टैंड फॉर सेंटर ऑफ द बॉल एंड आर स्टैंड फॉर रेडियस. जो आप आर आर टू में पढ़ते आ रहे हो ना बेसिकली उसी का जनरलाइजेशन एब्स्ट्रैक्ट स्पेसेस में. तो नाम बॉल दे दिया है लेकिन बॉल का मतलब ऐसा नहीं कुछ इस तरह हमेशा होगा. ठीक है अभी आपको दिखा हो सकता है सिंगलेटन भी आ जाए, हो सकता है फुल स्पेस बॉल आ जाए. तो अब मैं अगर कहूं कि बॉल विद सेंटर अंडर यूजुअल मैट्रिक है तो चाहे तो डी को यू से रिप्लेस कर दो या सिंपली छोड़ दो, एक्स को चलो जीरो ले लो और रेडियस वन ले लो. मेरा क्वेश्चन ये है कि बॉल विद सेंटर जीरो एंड रेडियस वन क्या होगा अंडर यूजुअल मैट्रिक. क्वेश्चन समझ में आया? देखो हमेशा डेफिनेशन से चलना है आपको. डेफिनेशन क्या कहता है, पहला लाइन आप जो डेफिनेशन यहाँ पे लिख रखा है इसको फॉलो करोगे, स्ट्रिक्टली फॉलो करना है. कहीं भी अगर कोई कंफ्यूजन आता है तो कोई अपनी डेफिनेशन नहीं देगा, जो दे रखा है जो डिफाइन किया गया उससे आपको स्ट्रिक्टली फॉलो करना है. सो अकॉर्डिंग टू डेफिनेशन दिस इज ऑल दोज वाई फ्रॉम आर, सेट को मैंने क्या ले लिया यहाँ, सेट की जगह रियल नंबर ले लिया तो आर रख दो, सच दैट डिस्टेंस बिटवीन एक्स एंड वाई, एक्स की जगह हमने क्या पुट कर दिया जीरो और y हम मुझे निकालना है वो y चाहिए जिसका कलेक्शन ये बॉल बनाएगा. सो जीरो एंड y शुड बी लेस देन और रेडियस की जगह हमने 1 ले लिया. यहां तक क्लियर है सबको? बिल्कुल yes, डेफिनेशन जो डेफिनेशन दे रखा है मैंने उसके पैरेलल लिख दिया. अब देखो हाउ d इज डिफाइंड, लुक भाई मुझे वो y चाहिए जो ये कंडीशन फुलफिल कर रहे हो तो उसके लिए क्या करोगे, d ऑफ xy इज डिफाइंड बाय मॉड ऑफ x माइनस y. सो d ऑफ 0y, d ऑफ 0y को क्या लिखूंगा, मॉड ऑफ 0 माइनस y is less than 1. ये क्लियर हुआ? d of 0y कैसे डिफाइन है, मॉड ऑफ 0 माइनस y less than 1. तो मुझे वो निकालना है y, या ये क्या इंप्लाई करेगा मॉड ऑफ y less than 1 और ये क्या इंप्लाई करेगा माइनस 1 इज लेस देन y इज लेस देन 1. तो वो सारे y का कलेक्शन जो ये कंडीशन फुलफिल करता उसे क्या कहेंगे, वही बॉल निकलेगा. तो बॉल क्या आ गया, ओपन इंटरवल माइनस 1 टू 1. तो यहां बॉल r में अंडर यूजुअल मैट्रिक सेंटर जीरो रेडियस वन लेके ये बॉल क्या हो गया, ओपन इंटरवल माइनस वन टू वन. देखो इनफैक्ट हुआ क्या, ये जीरो है उसके एक जीरो को सेंटर एज्यूम किया है, एक यूनिट उसके लेफ्ट में गए और एक यूनिट उसके राइट में गए, ये बन गया माइनस वन टू वन ओपन बॉल इन आर अंडर यूजुअल मैट्रिक विद सेंटर जीरो एंड रेडियस वन. जस्ट होल्ड. चलो दूसरा एग्जांपल देखो. देखो चीजें आसान है, वही चीज पढ़ के आ, लेकिन होता क्या कि आप ये नोटेशन नहीं समझते हो तो आपको लगती है चीजें टफ है. दूसरा मैं देता हूं एग्जांपल. ओके व्हाट विल बी द बॉल अंडर यूजुअल मैट्रिक विथ से सेंटर वन एंड रेडियस थ्री. चलो देखो कैसे करना है, वाई बिलोंगिंग टू आर कलेक्शन ऑफ ऑल वाइज फ्रॉम आर सच दैट डिस्टेंस बिटवीन, यहाँ पे क्या x है, x सेंटर होता है, सेंटर मैंने 1 दे दिया और y निकालना लेस देन 3, यही तो है. देखो बिल्कुल मैंने डेफिनेशन लिख दिया. d ऑफ xy किस तरह डिफाइन है, यू अंडर यूजुअल मैट्रिक मॉड ऑफ x माइनस y है. तो d ऑफ 1y क्या हो जाएगा, मॉड ऑफ 1 माइनस y और मुझे वो सारे y चाहिए जो ये कंडीशन फुलफिल करे. तो ये कंडीशन क्या है, मॉड ऑफ 1 माइनस y इज लेस देन 3. सॉरी यहां पे हमने लिख हाँ, तो इसको अगर सॉल्व करूंगे यहां पे क्या हो गया, मॉड ऑफ 1 माइनस वाई इज लेस देन 3, मॉड एक्स लेस देन ए होगा
where a is greater than equal to zero, तो क्या होता है? Minus a is less than x is less than a. Solve कर लो इसको. क्या हो गया? Minus 3 is less than 1, minus y is less than 3. तो solve कर कितना आ जाएगा? Mod of 1 minus y क्या दे? Mod के अंदर y minus 1 कर दो, कोई फर्क तो पड़ता नहीं है. ठीक है? तो अब इसको solve कर दो तो क्या होगा? Y less than 4. इधर कितना हो गया? Minus 3 और plus 1 होगा, minus 2. तो ये बॉल किसके इक्वल आ गया? ओपन इंटरवल माइनस टू टू फोर. देखो ये जो बॉल हुआ ये क्या हुआ? अगर आप इसको यहां ड्रॉ करो तो ये सेंटर मैंने क्या लिया था? वन. तीन यूनिट इसके लेफ्ट गए, वन के थ्री यूनिट लेफ्ट माइनस टू, और थ्री यूनिट राइट जाओगे तो क्या आ जाएगा? फोर. इसमें जितने वाई है उनका कलेक्शन ये बॉल हुआ. यहां बॉल क्या आ गया? ओपन इंटरवल माइनस टू टू फोर. क्लियर हुआ? यस सर. सर ठीक है ना? तो ये नोटेशन समझना बहुत जरूरी है कि क्या डिनोट कर रहा है. बाकी इसमें क्या है मैंने यूज किया? एब्सोल्यूट वैल्यू फंक्शन की प्रॉपर्टी यूज की. ठीक है, रब कर दूं? ठीक ठीक है. yes. अब दोबारा देखो. तो ओपन बॉल की जो डेफिनेशन है वो ये थी कि ओपन बॉल इज डिफाइंड एज कलेक्शन बॉल विद सेंटर एक्स एंड रेडियस आर इज कलेक्शन ऑफ ऑल दोज वाई फ्रॉम एक्स सच दैट डिस्टेंस ऑफ एक्स वाई इज स्ट्रिक्टली लेस देन आर. ये ओपन बॉल का डेफिनेशन. अब तो मैं इन जनरल कह सकता हूं कि इन आर अंडर यूजुअल मेट्रिक, इन आर अंडर यूजुअल मेट्रिक, इन आर अंडर यूजुअल मेट्रिक बॉल विद सेंटर एक्स एंड रेडियस आर इज इक्वल टू एक्स माइनस आर x प्लस आर. अभी कराया था आपको. अगर x को सेंटर माना तो x के r यूनिट लेफ्ट गए तो x माइनस आर और राइट गए x प्लस आर. तो ओपन बॉल्स, अभी मैं बॉल कह रहा हूं, मैंने ओपन सेट नाम नहीं लिया. बेसिकली बाद में मैं आपको ये प्रूफ करूंगा कि एवरी ओपन सेट कैन बी रिटन एज आर्बिट्री यूनियन ऑफ ओपन बॉल्स. आर्बिट्री यूनियन मीन्स दैट कैन बी फाइनाइट, दैट कैन बी काउंटेबली इनफाइनाइट, दैट कैन बी अनकाउंटेबल. तो उसको तीनों कंबाइंड वे में कहते हैं आर्बिट्री यूनियन. तो जो ओपन सेट बनते हैं ना वो बॉल्स के आर्बिट्री यूनियन से बनते हैं. तो अगर आप एक तरह से ऐसे समझो ये बिल्डिंग ब्लॉक है, ओपन बॉल्स जो है वो बिल्डिंग ब्लॉक है किसी भी ओपन सेट्स को बनाने के लिए. तो अगर आपको ओपन सेट की ओपन बॉल्स कंस्ट्रक्ट करने आता है तो फिर आप आसानी से क्या बना सकते हो? ओपन सेट. तो अभी देखो ये वहां पे आर विथ यूजुअल मेट्रिक, क्योंकि है ना कि आर्बिट्री यूनियन ऑफ ओपन सेट इज ओपन. तो बाद में मैं ये भी प्रूफ करूंगा कि ओपन बॉल्स आर ऑल्सो ओपन सेट. सो देयर आर्बिट्री यूनियन is again going to be open. तो यहाँ पे ये मैं प्रूफ कर सकता हूँ. ये तो इन जनरल क्या है कि बॉल विद सेंटर एक्स एंड रेडियस आर इज एक्स माइनस आर एक्स प्लस आर. बेसिकली ये सॉल्व करोगे ना, डी ऑफ एक्स वाई इज लेस देन आर. इस चीज को सॉल्व करोगे जब अंडर यूजुअल मेट्रिक डी ऑफ एक्स वाई क्या हो जाएगा? मॉड ऑफ एक्स माइनस वाई लेस देन आर. तो कितना हो जाएगा? या इसको आप लिख दो मॉड ऑफ वाई माइनस एक्स लेस देन आर. यहां से कितना हो गया? वाई माइनस एक्स इज लेस देन आर इज लेस देन माइनस आर. तो y कहां से कहां लाइक करेगा? y इज लेस देन x प्लस r लेस देन x माइनस r. तो y देखो ओपन इंटरवल x माइनस r टू x प्लस r में लाइक करेगा. इसी वजह से मैंने डायरेक्ट क्या लिख दिया. सो रिमेंबर फॉर दैट इन r अंडर यूजुअल मैट्रिक ओपन बॉल्स आर ओपन इंटरवल. याद रहेगा इन r अंडर यूजुअल मैट्रिक ओपन बॉल्स आर ओपन इंटरवल. ओपन बॉल्स आर ओपन इंटरवल्स. इन आर टू, आर टू पे अगर यूजुअल मेट्रिक लोगे, यूजुअल मेट्रिक ओपन बॉल्स क्या आएंगे? ओपन बॉल्स इन आर टू अंडर यूजुअल मेट्रिक सिमिलरली ओपन बॉल्स आर ओपन डिस्क. चलो मैं इसको प्रूफ कर दूंगा. एंड इन आर थ्री, इन आर थ्री अंडर यूजुअल मेट्रिक, अंडर यूजुअल मेट्रिक ये लास्ट में करा दूंगा. ठीक है, सिंपली जैसे ऊपर सॉल्व किया वैसे करना है. ओपन बॉल्स आर ओपन स्फीयर. उसी तरह आर एन में उसे केस सेल भी कहते हैं कुछ बुक्स में, जैसे रूडिन वगैरह में देखोगे तो नोटेशन लेते हैं. तो ये ओपन डिस्क क्यों आएगा और ओपन स्फीयर? ठीक है, तो इसे कल पढ़ के इसे आप लोग करके आएंगे. क्यों? क्योंकि देखो मैं हिंट दे देता हूँ. आर टू में कोई भी एलिमेंट एक्स लोगे तो किस टाइप का होगा? एक्स वन एक्स टू टपल्स होंगे. वाई लोगे कोई दूसरा एलिमेंट वो कैसा होगा? वाई वन वाई टू.
और डिस्टेंस फार्मूला क्या यूज करेंगे, डिस्टेंस बिटवीन, अगर मैं कहूंगी डिस्टेंस बिटवीन एक्स वाई क्या होगा, आप कहोगे अंडर रूट दोनों के पहले स्लॉट का डिफरेंस, दैट इज एक्स वन माइनस वाई वन होल स्क्वायर प्लस एक्स टू माइनस वाई टू होल स्क्वायर, ठीक है, यही होता है डिस्टेंस फार्मूला इन आर टू, एंड इसी को यूजुअल मेट्रिक आर टू का कहते हैं। ये जो मॉड ऑफ एक्स माइनस वाई है ना, डी ऑफ एक्स वाई इज इक्वल टू मॉड ऑफ एक्स माइनस वाई, ये कहलाता है यूजुअल मेट्रिक ऑन आर, यूजुअल मेट्रिक ऑन आर टू ये होगा। और आर थ्री में क्या होगा, आप थ्री टपल्स होगा एक्स वन एक्स टू एक्स थ्री, उसी तरह कोई एलिमेंट वाई इन वाई बिलोंगिंग टू आर थ्री में कहूं तो ये अंडरस्टूड है कि वाई किस तरह का होगा, वाई वन वाई टू वाई थ्री। तो यहां जब डिस्टेंस फार्मूला लगाओगे, डिस्टेंस फार्मूला डिस्टेंस बिटवीन एक्स वाई, तो ये क्या हो जाएगा अंडर रूट एक्स वन माइनस वाई वन होल स्क्वायर प्लस एक्स टू माइनस वाई टू होल स्क्वायर प्लस एक्स थ्री माइनस वाई थ्री होल स्क्वायर। क्लियर हुआ यहां तक? यस अराफात। यस सर। सर अगर क्या ही हो, अगर जो डिस्टेंस फॉर्म जो डिस्टेंस फंक्शन दिया हुआ है वो इस तरह से दिया होगा x is equal to y, मतलब डिस्टेंस होगा मतलब जीरो, तो उस वक्त बॉल क्या आएगी? थोड़ा वेट करें, मैं वहीं पे आ रहा हूँ। चलो अभी आ रहा हूँ डिस्क्रीट मैट्रिक में, जस्ट वेट, ठीक है ना? ओके सर। हाँ, ओपन बॉल्स ये बता दूं, एक्चुअली जब आपको ओपन सेट अंडर यूजुअल मैट्रिक और ये सब कराऊंगा ना, ओपन बॉल्स और क्लोज सेट कैसे पहचानेंगे, तो मैं वहां पे ये सब प्रॉपर्टीज यूज करूंगा, इस वजह से यहाँ पे मैंने ये थोड़ा सा एक आइडिया देते रहो कैसे आया। जैसे लिख देते हैं तो ओपन डिस्क कैसे होगा, तो एक्चुअल में वहां पे ये डिस्टेंस फार्मूला होता है। तो आप देखो इस डिस्टेंस फार्मूले को, जैसे सेंटर को ना आप जीरो ले लो और रेडियस को कुछ ले लो वन टू जो भी, तो एक्स को अगर मैं एक्स को ले लूँ यहाँ पे जीरो जीरो, मान लो बॉल विथ सेंटर जीरो ले लूँ मैं आर टू में, यहाँ पे आर टू है ना, आर टू में मैंने लिया बॉल विथ सेंटर जीरो एंड रेडियस कह दो वन, ये क्या बनेगा? तो जीरो आर टू का जीरो कहने का मतलब जीरो जब भी कहने मतलब ये जीरो कॉमा जीरो होगा, आर थ्री का होगा तो टपल किस तरह का होगा, जीरो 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 जीरो, ये अंडरस्टूड है, शॉर्ट में इस तरह लिखते हैं, लेकिन आर थ्री का जीरो कहने का मतलब ये होगा। यस सर। ठीक है। यस सर। हाँ, तो अब बॉल विथ सेंटर जीरो एंड रेडियस वन है, तो फार्मूला तो यही लगेगा चाहे कोई भी मेट्रिक हो। तो यहाँ पे क्या होगा, मैं एक्स वन को भी मैंने जीरो पुट कर दिया और एक्स टू को भी जीरो पुट कर दिया, तो ये फार्मूला किसमें रिड्यूस हो गया, अंडर रूट वाई वन स्क्वायर प्लस वाई टू स्क्वायर। तो यहाँ पे ये हो जाएगा अंडर रूट वाई वन स्क्वायर प्लस वाई टू स्क्वायर इज लेस देन आर। अब देखो स्क्वायर के अंदर तो यहाँ ये स्क्वायर है ना, स्क्वायर रूट के अंदर ये कैसी क्वांटिटी, नॉन निगेटिव, तो दोनों साइड स्क्वायर वैलिड है। जब स्क्वायर करोगे तो ये आएगा वाई वन स्क्वायर प्लस वाई टू स्क्वायर इज लेस देन आर स्क्वायर। तो ये किसका इक्वेशन होता है, सर्किल? हाँ, सर्किल का, सर्किल के इनसाइड का ना। जी सर। सर्किल के लेस, स्ट्रिक्टली लेस देन है ना, तो ये क्या हो गया, डिस्क हो गया, ये बाउंड्री पॉइंट इंक्लूड नहीं है, इसी वजह से यहाँ क्या कहते हैं, डिस्क, क्योंकि ये वाई, वाई क्या, वाई वहां पे हो जाएगा वाई वन वाई टू, आर टू में अगर आप बात करोगे तो वो वाई वन वाई टू जो ये फुलफिल करें, तो वो सारे पॉइंट जो इस आर रेडियस के अंदर लाई करते हैं, इसी वजह से यहाँ क्या लिख देते हैं, ओपन डिस्क। आर थ्री में क्या होगा, ये ओपन स्फीयर कहलाएगा, क्योंकि एक स्लॉट और बढ़ जाएगा, वाई वन स्क्वायर प्लस वाई टू स्क्वायर प्लस वाई थ्री स्क्वायर हो जाएगा, तो स्फीयर का इनसाइड, ठीक है, इसीलिए वहां क्या कहते हैं, ओपन स्फीयर टर्मिनोलॉजी यूज करते हैं। क्लियर हुआ? तो याद रखना, आर में जो बॉल्स होंगे ओपन बॉल्स आर ओपन इंटरवल्स, आर टू में ओपन बॉल्स आर ओपन डिस्क, एंड इन आर थ्री अंडर यूजुअल मेट्रिक ओपन बॉल्स आर ओपन स्फीयर, ठीक ना? मैं ये टर्मिनोलॉजी यूज कर रहा हूँ, हालांकि कुछ बुक्स में देखोगे तो ओपन स्फीयर थ्रू आउट यूज करते हैं। हाँ साकिब बताएं। सर ये जो रियल लाइन होती है क्या हम उसको मेट्रिक स्पेस कह सकते हैं अंडर यूजुअल मेट्रिक? बिल्कुल बिल्कुल, मेट्रिक स्पेस ही है वो। और सर ये मैट्रिक जो होता है वो उसको मतलब डिस्टेंस को मैट्रिक कहते हैं कि उसके फंक्शन को मैट्रिक? नहीं, सिर्फ नहीं, मैट्रिक एक फंक्शन होता है, मैट्रिक जो है वो फंक्शन है, लेकिन जब मैट्रिक स्पेस कहेंगे तो x टुगेदर विद मैट्रिक फंक्शन इज कॉल्ड मैट्रिक स्पेस। ओके सर, ठीक है। तो मैं इसका स्क्रीनशॉट के लिए मैं छोड़ देता हूं इसको। अब मैं आता हूं जरा पहले जो डाउट्स आपके और क्लियर होंगे जरा डिस्क्रीट मैट्रिक, क्योंकि यूजुअल असल में आप करते आते हो तो यहां पे आपको कुछ अलग नहीं दिखाई देगा, थोड़ा सा आते हैं डिस्क्रीट मेट्रिक, वहां बहुत इंटरेस्टिंग होगा, कई एक्सेप्शन आएंगे, जो एक जनरल सेंस होता है कि ओपन बॉल का मतलब कुछ इस तरह का बॉल होगा, तो वो सब जो जनरलाइज जो एक मिसकंसेप्शन है वो सब दूर हो जाएगा अभी, वो एक्चुअल में सब आर टू होता है, जो रियल वर्ल्ड में यूज करते हो ना वो आप यही मेट्रिक यूज करते हो, ये मेट्रिक आर आर टू आर थ्री में, तो इसलिए हमेशा देखो आर टू के रिस्पेक्ट में ये ओपन डिस्क बन गया, तो यही ऐसा लगता है कि हमेशा ओपन डिस्क ही बनेगा, बॉल का मतलब ओपन डिस्क होगा, आर थ्री में ओपन स्फीयर होगा, लेकिन ऐसा आर्बिट्री मेट्रिक स्पेस में ट्रू हो जरूरी नहीं है, ठीक है।
देखो कैसे, तो सो ओपन बॉल्स इन अ मेट्रिक स्पेस इज डिफाइंड एज कलेक्शन ऑफ ऑल दोज वाई फ्रॉम एक्स सच दैट डिस्टेंस ऑफ एक्स वाई इज लेस देन आर। ये अब मैं चेंज करता हूं, पहले आर पे देख लें, फिर आर के रियल नंबर के बाद उसको आर्बिट्री सेट पे जनरलाइज करेंगे। तो मैंने ये कहा कि नेक्स्ट एग्जाम्पल इज कंसिडर आर रियल नंबर विथ डिस्क्रीट मेट्रिक। अब याद करो कल आपकी कल की क्लास में मैंने बताया था डिस्क्रीट मेट्रिक कैसे जनरलाइज लिखते हैं। डिस्क्रीट मेट्रिक इज डिफाइंड बाय डी ऑफ एक्स वाई इज इक्वल टू जीरो इफ एक्स इज इक्वल टू वाई एंड वन इफ एक्स इज नॉट इक्वल टू वाई। यही था डिस्क्रीट मेट्रिक। यस सर, डिस्क्रीट मेट्रिक। नाउ माय क्वेश्चन इज व्हाट विल बी बॉल अंडर डिस्क्रीट मेट्रिक विद सेंटर जीरो एंड रेडियस वन। ये क्या होगा, यहां पे मैं डिस्क्रीट मेट्रिक के रिस्पेक्ट में बात कर रहा हूं। डिस्क्रीट मेट्रिक देखो, अब जैसे मैंने आपको बताया कि यहां पे चलिए मैं डिस्क्रीट ये लिख देता हूं ताकि याद रखिए डिस्क्रीट है, मैं डिस्क्रीट बात कर रहा हूं, बार बार भूल जाएगा ना। तो डेफिनेशन क्या कहता है कि मैं सेट आर है, सेट रियल नंबर, मेट्रिक चेंज कर दिया, यूजुअल के जगह इस बार मैंने क्या ले लिया डिस्क्रीट। एंड हाउ डिस्क्रीट मेट्रिक इज डिफाइंड, डिस्क्रीट मेट्रिक इज इफ बोथ डिस्टेंस बिटवीन एक्स एंड वाई विल बी जीरो इफ एक्स इक्वल टू वाई एंड इफ दे आर डिस्टिंक्ट पॉइंट देन डिस्टेंस बिटवीन देम विल बी असाइंड एज वन। ठीक है, सो बॉल विद सेंटर जीरो, ball with center 0 and radius 1 under discrete metric is collection of all those y from r such that distance between 0 and y should be strictly less than 1. yahi to hai definition, yahan rakh diya. pehla step hamesha yahi karna hai ki aapko jo definition diya usme as it is rakh de, uske baad sochna hai. ab isko solve karke mujhe wo sare y chahiye, wo y ka collection hi to ball hai. according to definition collection of all those y is ball. Yes, sir. Under with center 0 and radius 1 under discrete metric. अब देखो d की क्या values है, d या तो 0 होगा या 1 होगा, दो ही value discrete metric ले रहा है, या तो 0 ही 1. 0 हुआ तो वो सारे member जो equal है वो आ जाएंगे, और 1 हुआ तो सारे distinct point आ जाएंगे. ठीक है, तो अब समझो. yes, देखो यहाँ पे किस तरह define है, discrete metric को observe करो. अब देखो ये क्या कह रहा है, डिस्टेंस बिटवीन 0 y शुड बी लेस देन 1. तो बताओ इसमें कौन आएगा, d की वैल्यू, दो वैल्यू d की 0 और 1. d क्या वैल्यू ले रहा है, या तो 0 ले रहा है 1 ले रहा है, लेकिन 1 से छोटा इसमें कौन सा दोनों में, ये तो हो नहीं पाएगा, 0 आएगा. हां सिर्फ 0 लेना, और 0 होते कौन से पॉइंट आएंगे, वो पॉइंट जहां x किसके इक्वल हो y के, मतलब ये पॉइंट किसके इक्वल हो जाना चाहिए, दोनों इक्वल होना चाहिए, तो y किसके इक्वल हो गया, 0 के. 0 के. तो y क्या हुआ, 0. सो दैट बॉल इज 0. इस बॉल में सिर्फ एक ही एलिमेंट उसका सेंटर, यहां x 0 क्या था, सेंटर. तो ये एक ऐसा बॉल आया जिसमें सिर्फ उसका सेंटर है. अभी तक आप बॉल कहने का मतलब ऐसा लगता था ना, जैसे डेफिनेशन सेम है लेकिन उसको जब एक्सटेंड करेंगे, ये इसलिए बताने के लिए कि बॉल कहने का मतलब नहीं कि इस तरह कुछ डिस्क होगा हमेशा, डिपेंडिंग ऑन मेट्रिक ये अंडर यूजुअल होता है, वो ट्रू है जो आप पढ़ते आ रहे हो, पर वो दैट इज अंडर यूजुअल, नॉट अंडर आर्बिट्री मेट्रिक. चलो एक क्वेश्चन और करो, व्हाट विल बी बॉल विद सेंटर 0 एंड रेडियस 3 अंडर डिस्क्रीट. तो आपको क्लियर होगा, सो दिस इज कलेक्शन ऑफ ऑल वाई फ्रॉम आर सच दैट डिस्टेंस बिटवीन 0 एंड वाई शुड बी लेस देन 3. अब ये बताओ क्या होगा, डिस्टेंस क्या होना चाहिए, 3 से कम. डिस्क्रीट मेट्रिक में दो ही तरह के डिस्टेंस होते हैं, या तो 0 होता है या 1, और दोनों 3 से कम है कि नहीं. डी के दो वैल्यूज हैं, डी के 0 और 1. यस सर. और दोनों 3 से कम है कि नहीं. यस सर. ठीक है, अब ये बताओ जब 0 होगा तो वाई किसके इक्वल होगा,
देखो जब जीरो होता है तो वाई और एक्स सेम हो जाते हैं, ये जो दोनों क्वांटिटी है वो दोनों सेम हो जाते हैं, है कि नहीं? Yes, यहां से क्या आ गया, वाई इक्वल टू जीरो। और जब वन होगा, किसी सेट में कितने तरह के पॉइंट होते हैं, या तो दो पॉइंट या तो सेम होंगे या दोनों डिस्टिंक्ट होंगे, यही तो होता है। Yes, sir. तो अगर जब ये वन होगा तो वो सारे रियल नंबर आ जाएंगे जहां वाई जीरो के इक्वल ना हो, जहां वाई जीरो के इक्वल ना हो। तो रियल नंबर में कैसे नंबर है, जीरो और इंक्लूडिंग नॉन जीरो रियल नंबर, तो जीरो भी आ गया और नॉन जीरो भी आ गए सारे, इनफैक्ट पूरा आर हो गया, पूरा क्या हो गया, रियल नंबर। देखो इसको समझ लो, बहुत आसान चीजें हैं, सिर्फ नोटेशन का फर्क है। अगर आप नोटेशन नहीं समझोगे तो आपको कोई मैथमेटिक्स समझा नहीं सकता। चीजें आसान है लेकिन होता क्या है कि आप जब बेसिक क्लास मिस कर दोगे तो आगे की क्लास आपको बिल्कुल नहीं समझ में आएगी। फर्स्ट वाला पार्ट दोबारा एक्सप्लेन करता हूँ। देखो इसमें हमेशा जो ये डिफाइन किया गया, इस पर नोटिस करते हैं, डिस्क्रीट मैट्रिक्स कैसे डिफाइन है, डी ऑफ एक्स वाई इक्वल टू जीरो इफ एक्स इक्वल टू वाई, मतलब उस केस में एक्स और वाई सेम हो जा रहे हैं, तो डिस्टेंस बिटवीन जीरो एंड वाई शुड बी स्ट्रिक्टली लेस देन वन। पहले बताओ डी की क्या वैल्यू होगी, डी की दो ही वैल्यूज है, या तो जीरो या वन, तो वन से छोटा डी की कौन सी वैल्यू है, जीरो, जीरो ही तो लेस देन वन होगा सिर्फ यहाँ पे। Yes, sir. लेकिन जीरो होने में x और y क्या हो जा रहे, इक्वल, y किसके इक्वल हो जा रहा है, x के, तो y किसके इक्वल हो गया, जीरो के, तो y क्या आ गया यहाँ पे, जीरो। तो सेट के अंदर कौन सा एलिमेंट है, सिर्फ जीरो। डाउट है किसी को? सर फर्स्ट सेकंड पार्ट में r कैसे हो जाएगा सर पूरा? ये इंटरेस्टिंग है। देखो ये बताओ, थ्री से छोटा डिस्टेंस होना चाहिए, डिस्क्रीट मैट्रिक में दो ही डिस्टेंस है, या तो दो एलिमेंट के बीच में डिस्टेंस जीरो है या वन, तो दोनों तो थ्री से छोटे हैं, जीरो और वन। यस सर, यहां तक तो डाउट नहीं है? नो लेकिन मुझे डी डी ये तो कंडीशन फुलफिल कर रहा है ना, लेकिन मुझे तो वो वाई चाहिए ना जो ये कंडीशन फुलफिल करेगा, तो जीरो के केस में वाई क्या होगा, जीरो होगा। हाँ वाई क्या हो जाएगा, जीरो, और जब वन होगा तो वाई नॉन जीरो होगा। ये y x के इक्वल कब होता है, जब जीरो हो, और y नॉट इक्वल टू x कब होता है, जब वन हो। तो यहाँ कंपेयर करो, y इक्वल टू जीरो कब होगा, जब जीरो होगा, और y नॉट इक्वल टू जीरो, y नॉट इक्वल टू जीरो मतलब सारे नॉन जीरो रियल नंबर। तो रियल नंबर में दो ही तरह के तो नंबर, या तो जीरो होगा या नॉन जीरो होगा, तो पूरा रियल नंबर हो गया ना। या ऐसे समझो कि जीरो और वन दोनों आ गए, जीरो और वन दोनों आ गए, तो जीरो में सारे सेम पॉइंट आ गए और वन आते ही सारे डिस्टिंक्ट पॉइंट आ गए। तो किसी भी सेट में क्या होते हैं, या तो दो पॉइंट सेम होते हैं या डिस्टिंक्ट होते हैं, तो सारे पॉइंट आ गए मतलब पूरा सेट हो गया। सेट क्या था, पूरा रियल नंबर। अभी भी कोई किसी को डाउट है तो पूछ लो। बॉल 03 है डिस्क्रीट मैट्रिक के रेस्पेक्ट में, तो क्या सर इसको मैट्रिक कह सकते हैं यूजर मैट्रिक के रेस्पेक्ट में? क्या क्या फिर से क्वेश्चन बोले सर? ये जो बॉल है 03 मतलब जिसमें आर आया है, इसको क्या मैट्रिक स्पेस कह सकते हैं अंडर यूजर मैट्रिक? अरे नहीं भाई, मैट्रिक स्पेस तो दूसरी चीज होगी ना, मैट्रिक तो यहाँ आर है ना, मैट्रिक तो मैंने दे रखा है, रियल नंबर अंडर डिस्क्रीट मैट्रिक। हम तो उसके अंदर ये बॉल निकाल रहे हैं, बॉल विथ सेंटर जीरो एंड रेडियस आर, बॉल विथ सेंटर जीरो एंड रेडियस आर एंड रेडियस थ्री। ये क्या डिनोट करता है, बॉल विथ सेंटर जीरो एंड रेडियस थ्री। तो आपने क्या देखा कि डिस्क्रीट मैट्रिक में ओपन बॉल्स क्या हो रहे हैं, या तो सिंगलेटन आ रहे हैं या होल स्पेस। एक और क्वेश्चन लो, अंडर डिस्क्रीट मैट्रिक फाइंड बॉल विथ सेंटर वन एंड रेडियस थ्री। चलो ये बताओ क्या आएगा, सॉल्व करो आप, पहले खुद से ट्राई करो, सोचो तब बताएंगे, तब आपको ज्यादा समझ में आएगा। पर पूरा आर आ रहा है इसमें, तो पूरा आर आ रहा है। और किसी को कोई और आंसर?
एक और आंसर आया सर, वो सेट ऑफ रियल नंबर्स ही आएगा सर। हाँ बिल्कुल सही, अब आप लोग समझ में आने लगा, डिस्टेंस बिटवीन वन एंड वाई शुड बी लेस देन थ्री, यही तो है, पहले डेफिनेशन लिख दिया। अब डी ये बताओ, थ्री से डी छोटा कौन को होगा, इसके दो वैल्यूज होते हैं जीरो और वन, और दोनों थ्री से छोटे हैं, फुलफिल कर रहा है जीरो वन, तो सारे डिस्टिंक्ट पॉइंट भी आ गए और सारे सेम पॉइंट भी जब दोनों आ गए तो ये पूरा क्या हो गया, रियल नंबर। अच्छा यहीं पे अगर मैं ये कहता कि बॉल विथ सेंटर वन एंड रेडियस हाफ तो क्या था, अंडर डिस्क्रीट मेट्रिक, बॉल विथ सेंटर वन एंड रेडियस हाफ जीरो आता सर, y इक्वल टू वन आता सर, वन आता सर, वन, वेरी गुड, ये समझ में आ गया, सिर्फ उसमें सेंटर आएगा, सेंटर क्या है इसका वन, क्यों, क्योंकि अगर डेफिनेशन देखो तो y belonging to R such that distance between one and y should be less than a half, तो d की वैल्यू हाफ से छोटी कौन सी d की वैल्यू है, जीरो है कि नहीं, हाफ से छोटी d के दो वैल्यूज है ना, या तो जीरो होगा या वन, तो हाफ से छोटा डिस्क्रीट मैट्रिक में कौन सा है बताएं कादिर, जीरो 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 है, तो जीरो होते ही क्या होता है, y किसके इक्वल हो जाता है x के, या y किसके इक्वल हो जाएगा वन के, तो इस सेट में सिर्फ क्या होगा वन, तो फाइनली क्या निकला कि अगर रेडियस वन या वन से कम है, रेडियस वन या वन से कम है तो बॉल में सिर्फ सेंटर होगा, और रेडियस अगर वन से ज्यादा है तो पूरा सेट आ जाएगा, कह सकता हूं मैं, बल्कि ये भी ले लो ना, बॉल विथ सेंटर वन एंड रेडियस वन तब भी ये वन ही आएगा, क्योंकि यहाँ स्ट्रिक्टली लेस देन है, स्ट्रिक्टली लेस देन है, ओपन बॉल का डेफिनेशन यहाँ क्या, स्ट्रिक्टली लेस देन, इवन अगर रेडियस वन भी ले लोगे ना तो भी यहाँ क्या आ जाएगा, ये बाय डेफिनेशन हो जाएगा कलेक्शन ऑफ ऑल वाई बिलोंगिंग टू आर सच दैट डिस्टेंस बिटवीन वन एंड वाई शुड बी स्ट्रिक्टली लेस देन वन, तो जैसे स्ट्रिक्टली लेस देन वन होगा तो सिर्फ जीरो आएगा, तो अगर मैं ये कहूं कि ये जो डिस्क्रीट मेट्रिक है इसमें ओपन बॉल्स किस तरह के हैं, तो हर एक केस में देखो या तो सिर्फ सेंटर आ रहा है या फुल स्पेस आ रहा है, तो इसमें ओपन बॉल सिर्फ दो तरह के होंगे, या तो सिंगलेटन और होल स्पेस, क्लियर हुआ, या तो सिंगलेटन होगा या होल स्पेस, डाउट तो नहीं किसी को, नहीं सर, तो मैं कह सकता हूं कि डिस्क्रीट इसको अगर मैं जनरलाइज करूं तो मैं बॉल्स अंडर डिस्क्रीट मेट्रिक, चलो पहले आर पे मैं लिख सकता हूं, बॉल्स विद सेंटर एक्स एंड रेडियस आर इज इक्वल टू, मैं ये लिख सकता हूं सिंगलेटन एक्स इफ जीरो इज लेस देन आर इज लेस देन वन, ठीक है, एंड होल स्पेस इफ आर इज ग्रेटर देन वन, कह सकता हूं, मान लो मैं आर्बिट्री स्पेस को डिस्क्रीट मेट्रिक ले लिया, तो डिस्क्रीट मेट्रिक में क्या बॉल कैसे होंगे, अगर रेडियस यहां पे इक्वलिटी भी लगा लो, छोड़ दिया, देखो ये देखो ना, इसमें रेडियस वन लिया था तो भी क्या आ रहा था, सिंगलेटन वन, तो जो सेंटर ले रहे उसी का सिंगलेटन आ जा रहा है, तो अगर सेंटर यहां एक्स लिया तो उसी का सिंगलेटन हो जाएगा, रेडियस वन हो या वन से छोटी हो, और रेडियस अगर ग्रेटर देन वन है, जैसे देखो इसमें रेडियस थ्री लिया था तो यहाँ क्या हो गया, फुल स्पेस आर, रेडियस ग्रेटर देन वन में क्या हो गया, फुल स्पेस आर, सो ऑन एक्स ऑन एनी नॉन एम्प्टी सेट एक्स विथ डिस्क्रीट मेट्रिक ओपन बॉल्स किस तरह के होंगे, डिस्क्रीट मेट्रिक में ओपन बॉल जो होंगे वो इस तरह के होंगे, ओपन बॉल्स अंडर डिस्क्रीट मेट्रिक विल बी ऑफ दिस टाइप, आई मीन आइदर सिंगलेटन और फुल स्पेस एक्स, किसी को डाउट तो नहीं यहाँ पे, नो सर, अभी आपको कल अगर ये डिस्क्रीट मेट्रिक में 3 और 10 के बीच का डिस्टेंस कितना होता है, वन, वेरी गुड, अब समझ में आ गया,
तो ये डिपेंड करता है कौन सा मेट्रिक है, ये नहीं कि 3 और 10 के बीच का डिस्टेंस 7 कहेंगे, दैट इज अंडर यूजुअल मेट्रिक। मेट्रिक चेंज करने से डिस्टेंस चेंज हो सकता है, ठीक है। तो अब ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, क्या सेट है और उस पर कौन सा मेट्रिक है, अब आंसर इस हिसाब से होगा। ओपन बॉल्स विथ रेस्पेक्ट टू डिस्क्रीट मेट्रिक आर सिंगलेटन्स और फुल स्पेस एक्स। अभी मैं ओपन सेट की बात नहीं किया मैंने, मैं ओपन बॉल्स की बात कर रहा हूं। अब देखो बाद में पढ़ेंगे कि ये जो बेसिकली डिस्क्रीट मेट्रिक है ना, इससे इसमें जो ओपन इसके हेल्प से जो ओपन बॉल्स बनेगा वो सिंगलेटन होते हैं। तो अगर डिस्क्रीट मेट्रिक में और ओपन बॉल्स ओपन होते हैं, तो क्योंकि सिंगलेटन के यूनियन से आप सारे सेट बना सकते हो, इसी वजह से डिस्क्रीट से जो ओपन बॉल्स बनते हैं, ओपन सेट्स बनते हैं, वो ज्यादा भी होते हैं और हर एक से इससे जितने भी बनाओगे ना, क्योंकि सिंगलेटन एक ओपन है, तो जितने भी सेट में मेंबर्स होंगे सिंगलेटन के यूनियन से उनको लिखा जा सकता है। इसी वजह से डिस्क्रीट मेट्रिक में हर सबसेट, डिस्क्रीट मेट्रिक का हर एक सबसेट क्या होता है, ओपन है। चलो वो अभी ओपन सेट में मैं इसको डिटेल में डिस्कस करूंगा, अभी तो मैंने सिर्फ आज ये बॉल डिस्कस किया कि ओपन बॉल्स कैसे निकालेंगे। तो उम्मीद है ये आपको क्लियर हो गया होगा कि ओपन बॉल्स कैसे डिस्कस करेंगे, सॉरी ओपन बॉल्स अंडर डिस्क्रीट मेट्रिक एंड ओपन बॉल्स अंडर यूजुअल मेट्रिक। यस सर, क्लियर हुआ? यस सर। तो लेक्चर दे रहा हूं ना, इसे रिवाइज कर लें, शुरू के 8-10 क्लास इंपॉर्टेंट है। एक बार आपको बेसिक क्लियर हो गया, नोटेशन क्लियर हो गए, तो आगे पूरे मेट्रिक स्पेस में कोई दिक्कत नहीं, सिर्फ 11-12 की कैलकुलस यूज हुई है। सर हाँ बताएं, किसी को कोई सवाल है? सर ये y belongs to r जो है, सर ये r2 भी हो सकता है क्या? वेरी गुड, r2 भी हो सकता है, सेट कोई भी ले सकते। ये तो मैंने समझाने के लिए r ले लिया, अब ये देखो ना, ये x तो कुछ भी हो सकता है, फॉलो करेगा। हाँ बताएं, ये लेटन और वो r में जा रहा है तो वो r2 में जाएगा फिर। हाँ r2 में जाएगा, वेरी गुड, इसीलिए मैंने y belonging to x लिखा ना। अब यहाँ पे इस एग्जाम्पल को समझाने के लिए मैंने x को r रेस्ट्रिक्ट कर दिया। तो सर कोई भी सेट ले लेंगे तो वो यही फॉलो करेगा, एक सिंगलेटन होगा और ये सेट लेंगे। हाँ, ये आर्बिट्री कोई भी सेट ले लें तो हमेशा यही फॉलो करेगा। मैंने समझाने के लिए आपको r पे डिस्क्रीट मेट्रिक के समझाया, लेकिन ये चीज थ्रू आउट कोई भी आर्बिट्री सेट हो, लेकिन उस पर अगर डिस्क्रीट मेट्रिक हो गया तो हमेशा बॉल ऐसे ही बनेंगे, ठीक है। चलो ये मैट्रिक्स से पढ़ना शुरू करो, बहुत आसान है। मतलब ये देखो एक ऐसा सब्जेक्ट है ना, एक बार अगर कॉन्सेप्ट आपका बिल्डअप हो गया तो इस सब्जेक्ट को रिवाइज करने की जरूरत नहीं है। आप कहीं भी इसके क्वेश्चन किसी भी एग्जाम में आते हैं ना, डायरेक्टली आंसर हिट कर सकते हो। ये अप्लाइड की तरह नहीं कि प्रैक्टिस जब तक किया तब तक याद है और प्रैक्टिस छोड़ दिया तो भूल गए। ये सब सब्जेक्ट नोटेशन वगैरह एक बार आपको समझने में टाइम हो सकता लग गया, लेकिन एक बार आपको ये अंडरस्टैंडिंग क्लियर हो गई ना, तो आप डायरेक्टली देख के आंसर गेस कर जाओ क्या हो सकता है। तो उसके बाद ये जो डर बैठा रहता है, कनेक्टेडनेस पहचानना, कॉम्पैक्ट पहचानना, और जो और टोपोलॉजिकल प्रॉपर्टीज हैं या जो मैट्रिक स्पेस में जो और रिजल्ट है, वो सब क्योंकि ज्यादातर डेफिनेशन जो है वो आपको ओपन बॉल्स या ओपन सेट के टर्म में है, इसी वजह से मैंने स्टार्टिंग यहां से किया है। और ये जो मिसकंसेप्शन की 3 और 7 के बीच में डिस्टेंस, 3-10 के बीच में 7 होगा, वो अंडर यूजुअल मैट्रिक होता है। जैसे डिस्टेंस चेंज करेंगे, अब देखो r अंडर, अभी मैं बाउंडेड की बात करूंगा, r अंडर यूजुअल मैट्रिक बाउंडेड नहीं होता, लेकिन r अंडर डिस्क्रीट मैट्रिक बाउंडेड होता है। तो सेम सेट लेकिन मैट्रिक चेंज कर दिया तो प्रॉपर्टी चेंज हो जाए, तो कुछ भी याद नहीं करना है। एक एक करके वो प्रॉपर्टी डिस्कस करेंगे, अभी तो मैंने जस्ट आज ये आपको बताया कि किस तरह से सोचना है। इसी वजह से जो जनरल जो आप लेमन जो रियल लाइफ में आप यूज करते हो ना, कि जैसे दो यहां से मान लो जैसे कहीं डिस्टेंस मेजर करना, तो कहीं ओरिजिन होगा उसके रेस्पेक्ट आप डिस्टेंस मेजर करोगे, उसी कॉन्सेप्ट को मैथमेटिशियंस ने आर्बिट्री सेट पे जनरलाइज किया। तो डिस्टेंस का जनरलाइजेशन मेट्रिक स्पेस है, मेट्रिक है। उसी तरह से कहते हैं ना कि मल्टीप्लीकेशन का जनरलाइजेशन, अभी हायर क्लास में पढ़ोगे, इनर प्रोडक्ट है, ठीक है। अब एक नॉन्ड स्पेस भी आता है, तो नॉन्ड स्पेस में क्या होता है, बेसिकली सेट, जब कोई सेट दिया है तो मेट्रिक में आप उनके वेक्टर एडिशन स्केलर मल्टीप्लीकेशन की बात नहीं कर सकते। तो अगर इस सेट को अगर आप वेक्टर स्पेस से रिप्लेस कर दो तो क्या हो जाएगा, नॉन्ड स्पेस, ठीक है ना। डिस्टेंस के साथ साथ वेक्टर स्पेस है, मतलब जहां पे आप स्केलर मल्टीप्लीकेशन वेक्टर एडिशन की बात करो वहां पे क्या आ जाएगा, नॉन्ड स्पेस। तो
वो अभी आपके अगले साल एमएससी में है, अभी यहाँ पे नहीं है, मैं इसको बहुत ज्यादा उसके बारे में नहीं करा रहा हूँ। आप देखो कि ये जो पूरी जो टोपोलॉजी पढ़ोगे ना, टोपोलॉजी ऑफ मैट्रिक स्पेस, तो यहाँ जो ओपन बॉल्स जो जनरेट हो रहे हैं वो मैट्रिक के हेल्प से जनरेट हो रहे हैं। फिर एक सब्जेक्ट आएगा इसका फर्दर जनरेशन, टोपोलॉजिकल स्पेस। टोपोलॉजिकल स्पेस जरूरी नहीं कि मैट्रिक से जनरेट हो, वहां पे क्या होगा, कोई एक सेट दिया होगा उसका सबसेट लेकर और उस पर कुछ कंडीशन इम्पोज करेंगे, वो अगर कुछ तीन कंडीशन होते हैं सर्टेन, वो अगर फुलफिल करते हैं तो वो टोपोलॉजिकल स्पेस कहलाएंगे। तो कॉन्सेप्ट पैरेलल है, यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, ओपन बॉल्स जो बना रहे हैं वो मैट्रिक के हेल्प से, देखो इस मैट्रिक को यूज कर रहे हैं यहाँ पे, मैट्रिक के हेल्प से मैं ओपन बॉल बना रहा हूँ, मैट्रिक स्पेस में जो ओपन बॉल्स बना, इसीलिए इन्हें बॉल कहते हैं। टोपोलॉजी में ये बॉल को किससे रिप्लेस कर देंगे, बेसिस से, तो वहां पे भी ऑलमोस्ट पैरेलल कॉन्सेप्ट है, लेकिन वहां पे हम डिस्टेंस की बात नहीं करते। तो जैसे जैसे जरूरत पड़ती है कि मैथमेटिशियंस ने चीजों को वैसे जनरलाइज किया, क्योंकि अभी तक अभी बस सिर्फ अगर कोई सेट पे मैट्रिक देने का मतलब कि आप उस सेट के हर दो एलिमेंट के बीच में आपको डिस्टेंस मालूम है, यहाँ पे अभी सिर्फ इतना है। मैं यहाँ इन जनरल मैट्रिक स्पेस में हम वेक्टर एडिशन स्केलर मल्टीप्लिकेशन की बात नहीं कर सकते, क्योंकि इस पे वेक्टर स्पेस ऑपरेशन नहीं है, वो चीज बात करते हैं नॉन लीनियर स्पेस में। ठीक है, तो आज का लेक्चर आप लोग रिवाइज कर लेंगे, फिर कल के लेक्चर में मैं और कंटिन्यू करूंगा, हो सकता है आपकी अगली क्लास हो। और किसी कोई डाउट तो नहीं है? चलो ये बताओ, मैं एक दो क्वेश्चन और करा देता हूं। क्या नेक्स्ट क्लास है क्या अभी? यस सर, रिंग थ्योरी की। अच्छा अच्छा ठीक है, तो आज इतना रहने देते, कल फिर कंटिन्यू करूंगा इसको। ओके ठीक है, थैंक यू। स्क्रीनशॉट ले लेंगे आप लोग अटेंडेंस का? यस सर, ले लिया है, ग्रुप में पोस्ट कर देंगे, तो मैं बाद में इसको।